फॉरवर्ड लेंगे और थोड़ा सा पीछे आएंगे, थोड़ा सा पीछे आएंगे, इसी से। हाँ ठीक है। पकड़िए हाथ को, हाँ पकड़िए, धीरे छोड़िए, धीरे एकदम से ढीला छोड़िए। इस साइड आइए, पेट खोल जाए, पूरी में इसकी खून पड़ी हुई है। यस हाथों को बाहर और नीचे, थोड़ा सा नीचे आएंगे, बस बस। गहरी सांस लेंगे, धीरे छोड़ेंगे, गहरी सांस लेंगे, धीरे छोड़ेंगे, एक बार और, धीरे छोड़िए, छोड़िए छोड़िए छोड़िए, हाँ छोड़िए, हाँ ऐसे, ठीक है। दोबारा लेंगे सांस, धीरे छोड़ेंगे, छोड़िए छोड़िए छोड़िए, ठीक है। बस एक बार और, धीरे छोड़िए, छोड़िए छोड़िए छोड़िए, हाँ एक्सेस छोड़िए, धीरे छोड़िए, नेक्स्ट, गहरी सांस लेंगे, ढीला छोड़ेंगे बिल्कुल, हाँ ढीला ढीला ढीला, ठीक है। सीधे हो जाए, सीधे होकर लेट जाए, और ऊपर आ जाए, बस बस नीचे आएंगे, सांस लेंगे, धीरे छोड़ेंगे, हाँ ठीक है। बस पूरी स्पाइन जो है ना आपकी पूरी, यहाँ पर महसूस में आपको फ्री हुआ। ये देखिए, करना नीचे होगा, ये करना ऊपर, ठीक है। देखिए ठीक, उठ के बैठ जाए, हाँ एक पैर हो,
रिलैक्स रखेंगे, सर सीधा रखेंगे बिल्कुल भी, हमें छूटेंगे बिल्कुल भी। हाँ बस बस बस, और भी ये हो गया, सर सीधा रखेंगे बस। अभी दोनों हाथ पकड़ रही नीचे ऐसा नहीं ठीक। पैदल कीजिए, करो पैदल कीजिए। योनी सेंस, keep it bend योनी से, बाकी पैर पकड़ने वाले, एक्सटेंशन। हाँ, नाम में चल के देखिए। आइए, तो क्या इधर आइए। क्या कहना चाहते हैं, क्या कह रहे हैं? कह रहे थे कि ये आपको इतना भारी नहीं है। और क्या लग रहा है? ठीक। ऐसे स्टेशन इस साइड, ऐसे स्टेप बाय स्टेप, या बैठते हुए इस साइड ऐसे उसका ऐसे स्टिचिंग का बता देना। कौन सा राइट टेबल साइड कौन सा बोल रहा है? बैठे कोई गर्दन घुमाए करो, इधर ले जाए उस साइड, फर्स्ट क्लास इधर ले जाएंगे, बढ़िया। पीछे ले जाइए जरा, और ले जाइए पीछे, ठीक है। पहले जा रहा है, मूवमेंट जा रहा है, ठीक। एक्सरसाइज